अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल। सेम ऐसे जैसे आज इतना हसीन और जमील मौसम बना हुआ है और आज मैं आप लोगों को ना एक रेसिपी सिखाने वाली हूँ। तो भैया सेम कुछ यूँ है कि मैंने आज मारी है छुट्टी कॉलेज से। दिल कर रहा था कुछ नया खाने को, अपने हाथ का बना के मेहनत शिनत करके। तो मैंने पिछले दिनों देख रही थी टिकटॉक पे एक वीडियो थी, उसने ना लेज़ को यूज़ करके एक ऑमलेट तैयार किया था। खैर मैंने एक अदद मंगवाया लेज़। उसने जो यूज़ किया था वो योगर्ट फ्लेवर में था, लेकिन मैंने जो मंगवाया बारबेक्यू फ्लेवर और वेवी। और वैसे वेवी मुझे पसंद है, योगर्ट बिल्कुल मैं नहीं, मतलब वो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। वीडियो में ना मैंने जो ऑमलेट देखा था वो मुझे बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी लग रहा था, सो मुझसे रहा नहीं क्या ट्राई करने के लिए। अच्छा वैसे इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं डाले ना, मतलब एक अंडा, एक लेज़ जो आप चाहते हो खाने के लिए, और एक अदद मैंने ले लिया है, मतलब जितने भी सारे ये मसाले वगैरह वो मैंने डाल दिए। तो लेज़ को पहले तो अपने अच्छे तरीके से ना क्रश कर लेना अपने लिए, ऊपर से 2-3 निकाल के ना खा लो, ठीक है, क्योंकि बाद में जब ऑमलेट तैयार होगा ना अच्छे वाला तो कोई आपको खाने नहीं देगा। खैर मैं थोड़ा सा इसको निकाल के साइड पे रख ली क्योंकि वो ज़्यादा हो गया। अंडा अब एक हो तो फिर लेज़ जब क्रश करेंगे उसको तो वो फिर ज़्यादा वाला कचूमर बन जाएगा, तो थोड़ा सा निकाल लें उसको और क्रश करके उसके अंदर मैंने जो है वो सारी चीज़ें डाली, सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दिए। रेड क्वीन यानी टमाटर भाजी डाली, फिर मैंने सब्ज़ मिर्च डाली, अंडा डाला, तो उसके अलावा फिर मैंने साथ में जो ज़ीरा वगैरह जो मैं डाल सकती, मुझे अच्छा लगता है वो मैं सब चीज़ें डाल के इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अच्छे से मिक्स करने के बाद ना फिर हमने क्या करना है कि थोड़ा सा पानी, मतलब इतना पानी ले लेना है कि जितने में लेज़ का पैक जो है ना वो अंदर मतलब फिल हो जाए उसके अंदर, ठीक है, मतलब किसी भी चीज़ के साथ स्टैंड कर लें ताकि वो इजीली उसके अंदर जो है वो पानी ना जाए। शूट करते हुए जब आप साथ साथ बोलते हो ना वो ज़्यादा ईजी रह जाता है और उसको एडिट करने में भी इतनी प्रॉब्लम नहीं आ रही होती, लेकिन जब आप वॉइस ओवर अलग से करती हो ना फिर आपको बातें बोलनी होती है ना वो भूल जाती हैं। 10 मिनट के लिए छोड़ के आफ्टर 10 मिनट्स आपने फिर इसको उतार लेना और उतार के फिर इसको नोश फरमाएं विद, उसके बाद अपने अपने लवाजमात लगा के आप अपनी मर्ज़ी से सजावट कर सकते हैं। मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़े का लगा, बाकी आप खुद ट्राई करके देख लो, मज़ा ना आया तो पैसे वापस। मैं इतनी छोटी सी इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैं वॉइस ओवर खा के कर रही हूँ, तो बिलीव में बहुत बहुत मज़े का बना है। अब मैं चूँकि डेली व्लॉगिंग कर रही हूँ तो ये मतलब डेली कोई ना कोई वीडियो जो है किसी न किसी टॉपिक में मैं रिलीज़ करती रहूँगी अपलोड करती रहूँगी। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और मेरे इंस्टा अकाउंट जो मैंने कल भी लिंक दिया था जोइन कलेक्शन पे उसको जाके फॉलो करें, आपके लिए कुछ न्यू है। जिन्होंने पिछली वीडियो देखी है उनको तो पता चल गया होगा, लेकिन अगर किसी को नहीं पता चला तो वो ज़रूर जाके देखें, सरप्राइज़ है आप लोगों के लिए। और बाकी बस ढेर सारा प्यार दिखाएं मेरी वीडियोज़ पे। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर योरसेल्फ।